करनी है तो वहा कौन सा डिस्प्यूट है प्रफुल पटेल को तो पटेल को अगर एयर इंडिया के एक केस केस भ्रष्टाचार की जिसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी ने कितना बड़ा हंगामा किया था यूपीए टू के मामले में और यूपीए टू जो मनमोहन सिंह की लीडरशिप वाली सरकार थी वो भ्रष्टाचार किया सरकार ने प्रफुल पटेल ने और अभी अगर उनको बीजेपी की सरकार क्लीन चिट देती है तो सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी ने मनमोहन सिंह से माफी मांगनी चाहिए तो सबसे सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी हो अमित शाह जी हो जिसने जिसने हंगामा खड़ा किया था ये भ्रष्टाचार के खिलाफ तो सबसे पहले ये लोगों ने मनमोहन सिंह जो प्रधानमंत्री थे उनकी माफी मांगनी चाहिए और बाद में हम बोलेंगे क्या है भ्रष्टाचार है या नहीं है अब इकबाल मिर्चू को भी माफी मिलेगी पूरे कतार में है लोग अब हसन मुश्रिक को मुश्रीफ को माफी मिलेगी हा? सब क्लीन चिट का ही घोटाला है ना ये वॉशिंग मशीन में लेकिन एयर इंडिया के घोटाले के मामले में यूपीए टू में जो आरोप आपने किए थे बीजेपी ने तो आपने जाहिर तौर पर माफी मांगनी चाहिए मनमोहन सिंह साहब को पर आज इंडिया ब्लॉक के लीडर्स जो है वो नहीं बुलाया जाता था और बार-बार उन्हें दूर बोला जाता था आप सब देखते थे ट्राइडेंट हो फोर सीजन हो या और जगह पे हो हम सभी को बुलाते थे अपने अंबेडकर साहब को भी नोटिस किया है उनके डेलीगेशन को भी नोटिस किया है बातचीत भी हो गई है उनको सीटों का प्रस्ताव भी दिया है और क्या हो सकता है और क्या हो सकता है महाविकास आघाड़ी गठबंधन में जब चर्चा होती है तो एक दूसरे के साथ चर्चा होती है और हम आज भी ये चाहते हैं कि अंबेडकर साहब हमारे साथ रहे को नागपुर महाविकास आघाडकर समर्थन देता है माता ही मत व्यक्त करना नहीं तीन तारखेला महाविकास आघाडीची पत्रकार परिषद मुंबईत शिवालयात आहे त्यात माननीय शरद पवार साहेब माननीय उद्धव ठाकरे साहेब काँग्रेसकडून बाळासाहेब थोरात नाना पटोलजी पृथ्वीराज चव्हाण आणि इतर सगळे घटक पक्ष सीपीआय सीपीएम शेतकरी कामगार पक्ष आप उपस्थित राहतील त्यावेळेला आपण हे प्रश्न विचारा तुम्हाला नक्की उत्तर मिळेल आघाडीची बैठक आहे या बैठकीला त्याच्यावर त्या निर्णय घेऊन नंतर काय करायचा तो पण एकतीस तारखेला रामलीला मैदानावर इंडिया आघाडीची जी महा रॅली आहे या देशातल्या हुकुमशाही विरुद्ध ईडीच्या बेकायदेशीर वापरा विरुद्ध त्या महारॅलीमध्ये महाराष्ट्रातून शिवसेना पक्षप्रमुख उद्धवजी ठाकरे आणि माननीय शरद पवार साहेब उपस्थित राहणार आहेत संविधान वाचवण्याची जबाबदारी देशातल्या प्रत्येक नागरिकाची आम्ही आमचं कर्तव्य पार पाडतो आणि आम्ही माननीय आंबेडकर साहेबांना वारंवार त्या संदर्भात आवाहन केलं आहे त्यांच्यावर चर्चाही केली आहे आम्हाला खात्री आहे की संविधानाच्या पाठीत खंजीर खुपसणाऱ्यांच्या बाजूनं प्रत्यक्ष किंवा अप्रत्यक्षपणे ते उभे राहणार नाहीत